گورنمنٹ کوارٹر سے، باقی پاورفل کوارٹر سے، آپ کو صرف یہ کی چیزیں آ رہی ہیں کہ یہ کیسے روکیں. یو کے کے جو امبیسڈر صاحب ہیں وہاں، جو انٹیلیجنس کے جو آفیسر ہیں، وہ پوری کوشش کر رہے ہیں. ایک چیز میں بہت اہم بگا صاحب آپ کے شو پہ کہنا چاہتا ہوں، یہ ایک اتنی بیوقوفانہ اور ڈفروں والی ان نے حرکت یہ کر رہے ہیں. اس کو تو جو بھی ہو، چاہے وہ وردی میں ہو، چاہے وہ آرمی یونیفارم میں ہو، چاہے وہ نیوی میں ہو، چاہے وہ ایئر فورس میں ہو، چاہے وہ سویلین ہو، چاہے وہ پولیٹیشین ہو، جو بھی ہو، آپ تو سیدھا سیدھا پاکستانی کو ایک پاکستان کو ایک قزاز اچیو کرنے میں رکاوٹ کھل کے کر رہے ہیں. تو یاد رکھیں کہ یہ صرف اپنے ملک کو نہیں، خطے کو نہیں، ریجن کو نہیں، پوری دنیا کے ایک ایک چانس کو اویل کرنے میں رکاوٹ ڈال رہے ہیں. دس از دا مینٹیلٹی آف واٹ از ہیپننگ ان پاکستان رائٹ. اگر بینظیر بھٹو صاحبہ ہوتی تو میں سمجھتا ہوں کہ مطلب لانت تو اس بندے پہ جو ان کو نہ سپورٹ کرے. نون لیگ کے لوگوں نے کوشش کی ہے کہ ان کو خط لکھیں اور ہر چیز کریں. بیچاروں کی وہ تھنکنگ نہیں ہے نا، وہ ایک لیول پہ پھنس ہی جاتے ہیں وہ بےچارے. اور کیا بات، ان سے بات کریں کہ جی بریانی کا ڈھکن کہاں سے کھل رہا ہے، خوشبو بہتر کون سی ہے، نہاری کہاں بہتر ہے، ان سے یہ چیزیں پوچھیں. ویلکم سیاست ڈاٹ پی کے سے، میں ہوں کار پکا اور میرے ساتھ موجود ہیں اس وقت سید ذوالفقار بخاری. شاہ صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سر آکسفورڈ کی تقریب ہوتی تھی، چانسلر کی ایک نارمل تقریب ہوتی تھی جیسے یونیورسٹیز میں ہوتی ہے، ایک آرڈینری سا ماحول ہوتا تھا. ابھی تو سر چانسلری کا فیصلہ بھی نہیں ہوا اور پوری دنیا میں آرٹیکلز لکھے جا رہے ہیں، ڈیبیٹس ہو رہی ہیں، ٹیلی ویژن اسکرینس پر ڈسکشن ہو رہی ہیں. مینجمنٹ جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین عمران خان صاحب کی، آپ کا رہے انٹرنیشنلی، کیا سر چل رہا ہے؟ دیکھیں بات سمپل سی ہے بگا صاحب، خان صاحب کو اس کے لیے لڑنا تھا. میں سمجھتا تھا کہ ایک زبردست آئیڈیا تھا ان کا لڑنا. اس وقت اس پوری چیز میں وہ سب سے زیادہ، اس پوری ریس میں وہ سب سے زیادہ ایکسپیرینسڈ ہیں. ون ٹائم پرائم منسٹر رہ چکے ہیں، پہلے ایک چانسلر کا رول کر چکے ہیں. انہیں یونیورسٹی کے ٹرسٹ پہ انہوں نے یونیورسٹی بنائی ہے. تین شوکت خانم ہاسپٹلز بنے ہیں. تو آئی تھنک ان دس وے ہی از آکسفورڈ کی اپنی میگزین کے اندر دا فورتھ موسٹ ریکگنائز نیم، سب سے پاپولر آپ کہہ سکتے ہیں آکسفورڈ کے اسٹوڈنٹس میں سے، علامنائے سے. تو آئی تھنک اس طریقے سے ان کے لیے بہت ایک بہترین چیز ان کے سی وی کے لیے، اور ظاہری بات ہے کہ آکسفورڈ کے لیے بھی بہت اچھا ہوگا کہ ان کے پاس ایک فارمر پرائم منسٹر ہو، ایک کرکٹنگ آئیکون ہو، ایک فلانتھروپسٹ ایک آئیکون ہو جو فلانتھروپی میں سب سے زیادہ کر چکا ہو اور جس کی ریگارڈ دنیا بھر میں ہو، کیونکہ آکسفورڈ میں دنیا بھر سے لوگ آتے ہیں. تو یہ صرف ایک پاکستان سینٹرک یا عمران خان سینٹرک چیز نہیں ہے، یہ ایکچولی ایک گلوبل ریکگنیشن کی چیز ہوگی اور گلوبلی آئی تھنک اس کو بڑا ریپیوٹ دیا جائے گا اگر انشاءاللہ ہو جائے. یہ لگتا مشکل ہے، آپ کی موجودہ حکمران جماعت کہتی ہے کہ ان کے جو پاکستان میں اس وقت سیٹ اپ ہے، ان کے سپورٹرز ہیں پوری دنیا میں، جو مسلم لیگ نون کے لوگ ہیں، انہوں نے خطوط لکھ دیے، انہوں نے ای میلز بھیج دی. اب تو آکسفورڈ تو خان صاحب کو نہیں چانسلر بننے دے گی کیونکہ وہ متنازع ترین شخصیت ہیں بقول مسلم لیگ نون کے. دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں، نون لیگ کے لوگوں نے کوشش کی ہے کہ ان کو خط لکھیں اور ہر چیز کریں. دنیا بھر کا اگر آپ پورا ایڈ کر لیں تو تین چار آئی تھنک بنتے ہیں، تو تین چار لوگوں نے اگر لکھ دی ہوں تو اس میں کوئی اتنا مسئلہ نہیں ہوتا. نون لیگ کے سوائے جو دو تین لفنگے جو خان صاحب اس کے نواز شریف صاحب کے گھر کے باہر تھے، اور تو کوئی لوگ ہیں نہیں. لیکن آن اے سیریس نوٹ، یاد رکھیں کہ آکسفورڈ یونیورسٹی کو میری یا آپ کی یا وہ جو بیچارہ گیا تھا وہاں جو بھی تھا نون لیگ کا باؤنسر شان سے جو بھی تھا، وہ ان کے یا میرے کہنے سے کوئی چیز فرق نہیں پڑتی. یہ ٹپکلی ایک آن اے ویری سیریس نوٹ ایک میرٹ کیس ہے، ایک لا کا کیس ہے. یہ پہلی دفعہ ہے جہاں آکسفورڈ یونیورسٹی نے آن لائن ووٹنگ کی ہوئی ہے، تو یہ فرسٹ ٹائم فار ایوری تھنگ ہے. تو اس میں کئی چیزیں گرے میں تو
हाँ, पीटीआई में और खान साहब में तो हमेशा दिलेरी है कि हमेशा टेस्ट द बाउंड्रीज, टेस्ट द वाटर्स. तो खान साहब ने इज ट्राइंग टू टेस्ट द वाटर्स, तो इसमें कोई हर्ज नहीं है और ये मेरिट पे होगा. और मेरिट पे ये चीजें कि कई चीजें लीगली ऑन ग्राउंड देखनी होंगी, उसके लिए हमारे पास बेहतरीन लॉयर्स हैं. और मैं कैटेगोरिकली आपको बता सकता हूँ कि सिवाय वकीलों की ईमेल या मेरा ईमेल, वो और कोई ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के इनबॉक्स के अंदर जा नहीं सकता. उनके ऐसे फिल्टर्स लगे हुए होते हैं, ऐसी चीजें लगी हुई होती हैं. तो ये जितना कुछ कर लें, जैसे कि मैंने पहले भी बोला था एक शो में, कि ये खान साहब के फेवर में ही जाएगा. ये चीजें कोई मसला नहीं है कि अगर किसी की ईमेल्स आ रही हो या कोई लेटर्स आके हो या कोई चौकीदार आके कोई वहां पिटिशन छोड़ते हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता. मेरिट पे होगा और इंशाल्लाह भगत साहब आप देखेंगे कि अगले एक हफ्ते में बहुत जबरदस्त कवरेज भी इसको मिलेगी और भी मजीद. तो आई थिंक और आपको चीखें नजर आएंगी. देखिए, इस वक्त चीखें एक ही चीज है पाकिस्तान पे कि इमरान खान को चांसलर में ना बनने देना, राइट? गवर्नमेंट क्वार्टर से, बाकी पावरफुल क्वार्टर से आपको सिर्फ ये की चीजें आ रही है कि ये कैसे रोकें. यूके के जो एम्बेसडर साहब हैं वो पूरी कोशिश कर रहे हैं, वहां जो इंटेलिजेंस के जो ऑफिसर हैं वो पूरी कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से हम ये बस तबाह कर दें कि खान साहब को मौका ना मिले लड़ने का. अगर वो लड़े तो उनके चांसेस बहुत हाई हैं अगर उनको मौका मिले लड़ने का. तो हर चीज उस फोकस पे जा रही है, लेकिन इंशाल्लाह फोकस हमारी भी है, अपने देखते हैं आपने जो भी सर हो. इंटेलिजेंस के लोग और एम्बेसडर कोशिश कर रहे हैं जो कि सरकारी लोग होते हैं, तो अगर ये कोशिश कर रहे हैं तो इनकी कोशिश किस नौीयत की कोशिश है और कहां तक कामयाब हो पाई? तो कहीं भी तक कामयाब नहीं होगी. देखें, अगर खान साहब लड़ सकें या ना लड़ सकें वो कोई उनकी कोशिशों से नहीं होगा. वो लाइक ऐसा एक टोटल लीगल केस है और लीगली हम उसको हैंडल कर रहे हैं और उस पे और बहुत से और मेरिट्स हैं और चीजें हैं. तो हम उस उन चीजों को आहिस्ता आहिस्ता हम खुद टैकल कर रहे हैं. तो मैं सिर्फ कह रहा हूँ कि इस वक्त तवज्जो सारी उस तरफ. ठीक इंशाल्लाह हफ्ते में आप देखेंगे, मेरे हफ्ते 10 दिनों में मेरा कैंपेन पूरा लंदन में शुरू हो जाएगा. इस पे मैं खाली एक दो चीजों का इंतजार कर रहा था, जब वो हो जाए तो फिर इंशाल्लाह इस पे मजीद ज्यादा कैंपेन बढ़ाएंगे. लेकिन आने वाले हफ्ते में आप देखेंगे कि काफी इस पे और भी ज्यादा लिखा जाएगा और बोला जाएगा. बात ये कि जितना इस पे बोला जाए उस पे आता है कि इमरान खान ऑक्सफोर्ड चांसलर कहाँ है, जेल में, क्यों जेल में है, ये वजुहत. तो दीज थिंग्स ये सिर्फ खान साहब की बेहतरी के लिए, क्योंकि आप जिन लोगों को नहीं भी पता था कि खान साहब जेल में और किन वजुहत की वजह से हैं, आप बार बार वो चीज बताते जाते हैं. यूएन का डिसीजन गैर कानूनी तरीके से किया गया, फौरन उनको रिलीज करें, कॉम्पनसेशन दें उनको, आप बार बार मीडिया में वो दोहराते हैं. चाहे कोई प्लांटेड कर दें डेली मेल में, कहीं कोई और कर दें, लेकिन एक मौका मिलता है बार बार कि इमरान खान कहाँ है, जेल में, क्यों, ये साजिशें, ये झूठे केसेस, ये तो दैट वुड इज द ऑपरचुनिटी. इसमें एक चीज मैं बहुत अहम भगत साहब आपके शो पे कहना चाहता हूँ. ये एक इतनी बेवकूफाना और डफरों वाली इनने हरकत ये कर रहे हैं, एंड इट्स एक्चुअली इज वेरी सैड, क्योंकि मैं बाकी भी जो कम्युनिटीज हैं ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में उनके साथ इन टच हूँ. यूरोपियन है, जर्मन है, इंडियन है, साउथ अमेरिकन है, ऑल सोर्ट्स जो होती हैं एक यूनिवर्सिटी के अंदर. और उन सबको एक चीज समझ नहीं आ रही कि इमरान खान ये भूल जाएं कि इमरान खान वो शख्स है जो पीटीआई सबसे बड़ी पार्टी है, आपको ऑन ग्राउंड शिकस्त देता है, आप उसको पसंद नहीं करते, जेल में डाला हुआ, वो सारी चीजें एक सेकंड के लिए भूल जाएं. इमरान खान एक पाकिस्तानी है. एक पाकिस्तानी को एक बहुत अच्छा जबरदस्त मौका मिला है चांसलर बनने का, राइट? तो फॉरगेट के वो पाकिस्तानी इमरान खान है या कोई और है. अगर अगर बेनजीर भुट्टो साहिबा होती तो वो भी एक एजाज होता पाकिस्तान के लिए, चाहे अगर मैं उनकी पॉलिटिक्स के साथ अग्री करता या ना करता. कतन मैं कभी ये ना करता कि कैंपेन लॉन्च करता कि बेनजीर भुट्टो साहिबा ना बने. आई थिंक पाकिस्तान के लिए एक एजाज होता, और सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं, मतलब इंडिया से कोई ऐसा टॉप रनर नहीं है, बांग्लादेश से कोई टॉप रनर नहीं है, श्रीलंका से कोई टॉप रनर नहीं है. हाँ, और बाकी मुल्कों से भी इतने कोई टॉप रनर पे नहीं है. तीन चार लोगों का नाम लिया गया जिनमें से एक इमरान खान है, ठीक है? तो ये सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं, पूरे खित्ते के लिए. ये जो स्टूडेंट्स हैं वो ये आर्ग्यू कर रहे हैं दैट दिस इज अ ग्रेट अचीवमेंट इफ इट कुड हैपन फॉर द इंटायर सब कॉन्टिनेंट, एशिया
एंड देन द ग्लोबल कम्युनिटी, क्योंकि जो भी छह चांसलर्स बने हैं जो एक्स प्राइम मिनिस्टर रह चुके हों वो सारे यूके के हैं, तो ये पहली दफा होगा एक ग्लोबल कम्युनिटी को इनकम्पस करने के लिए। और फिर जब ग्लोबल से आप नीचे आते हैं तो एशिया, एशिया से नीचे आते हैं सब कॉन्टिनेंट, पाकिस्तान तो एंड में आता है कि ये सिर्फ पाकिस्तान की चीज है। तो इसको तो जो भी हो, चाहे वो वर्दी में हो, चाहे वो आर्मी यूनिफॉर्म में हो, चाहे वो नेवी में हो, चाहे वो एयरफोर्स में हो, चाहे वो सिविलियन हो, चाहे वो पॉलिटिशियन हो, जो भी हो पाकिस्तानी हो, उसको तो सपोर्ट करना चाहिए। हम पे हमेशा एंटी स्टेट और गद्दारी के फतवे लगते हैं, आप तो सीधा सीधा पाकिस्तानी को एक, एक पाकिस्तान को एक कजाज अचीव करने में रुकावट खुल के कर रहे हैं, छुप के नहीं। प्रेस कॉन्फ्रेंसेस ख्वाजा आसिफ कर रहा है, दूसरे पीएमएलएन के लोग कर रहे हैं। तो क्या मैं आप बोलूं कि आप गद्दार हैं, एंटी स्टेट हैं, दैट यू आर स्टॉपिंग पाकिस्तान फ्रॉम अचीविंग सच एन अचीवमेंट? क्योंकि और किसी एशिया का तो किसी नॉमिनी तो है नहीं, तो यू आर एक्चुअली स्टॉपिंग पाकिस्तान। तो याद रखें कि ये सिर्फ अपने मुल्क को नहीं, खित्ते को नहीं, रीजन को नहीं, पूरी दुनिया के एक एक चांस को अवेल करने में रुकावट डाल रहे हैं। दिस इज द मेंटेलिटी ऑफ व्हाट इज हैपनिंग इन पाकिस्तान राइट नाउ। दिस इज द हाइट ऑफ शैलोनेस एंड दिस इज द हाइट ऑफ शैलोनेस एंड द हाइट ऑफ देयर यू नो डेस्परेशन। बुहारी साहब मुझे ये बता दें कि डेली मेल का बड़ा रोला सुना हमने, कोई आर्टिकल उन्होंने लिखा, अमूमन हमने देखा कि जब बैरून मालिक जो अच्छे अखबार हैं वो जब इस तरह के पॉलिटिकल आर्टिकल्स लिखते हैं तो उसके पीछे कौन है वो भी कहते हैं कि ये कौन सी पार्टी की तरफ से है या किसने लिखवाया है या ये पेड है या अनपेड है। वो आर्टिकल लिखा गया और उसके ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और उस आर्टिकल को इतनी बड़ी बेस बनाया गया कि जैसे इमरान खान तो गयो। देखिए एक एक टैबलोइड, ठीक है, और ये नहीं कि इस टैबलोइड ने सिर्फ इमरान खान पे लिखा हो, हमने भी उस टैबलोइड को छाला हुआ है जब शहबाज शरीफ के साथ कोई 10 आर्टिकल्स हैं, नवाज शरीफ के पास पता नहीं कितनी आर्टिकल्स है, दर्जन आर्टिकल्स है डिस्ग्रेस प्राइम मिनिस्टर, लेकिन एक टैबलोइड के तौर पर एक टैबलोइड ने ये लिखा है, उसको हमने कभी मतलब सोचे कि बलूचिस्तान वाला इंसिडेंट, मियांवाली में इंसिडेंट्स, पुलिस वालों का, डाकुओं का इंसिडेंट, इन महंगाई, आईएमएफ के इश्यूज, ये सारी चीजों ने कवरेज नहीं ली टीवी पे, लेकिन एक डेली मेल का आर्टिकल ने 24 आवर्स 48 आवर्स पूरे प्रेस को कवर करके रखा हुआ। आप और कोई चीज उसके अंदर नेशनल इश्यूज कोई डाल ही नहीं सकते थे, क्योंकि डेली मेल का एक प्लांटेड आर्टिकल आ चुका था। मतलब ये हालात, ये मैं आपको बता रहा हूँ कि ये डेस्परेशन है, ये इतनी फ्रस्ट्रेशन है इस वक्त कि उसको इतनी बड़ी चीज। लेकिन मैं ये जरूर कहूंगा कि मैं दावा दे कि मैं दाद देता हूं कि 2 साल के बाद मुश्किल से अगर कोई अच्छे न्यूज़पेपर में नहीं तो एटलीस्ट एक टैबलॉइड गॉसिप न्यूज़पेपर में एक आर्टिकल तो लिखवा दिया। मैं मुबारकबाद देता हूँ, इट टुक देम 24 मंथ्स, अब मैं लिखवाता हूँ कि खान साहब ने कितने कितने उनके कितने हुए हैं, फिर 200 से ज्यादा उनके सीएनएन से लेके एबीसी तक, सीएनबीसी से लेके न्यूयॉर्क टाइम्स, वॉशिंगटन पोस्ट, गार्डियन, टेलीग्राफ, इवनिंग स्टैंडर्ड, द इंडिपेंडेंट, संडे टाइम्स, मतलब द लिस्ट गोज ऑन एंड ऑन एंड ऑन, अरब न्यूज पेपर्स, अरब न्यूज, गल्फ न्यूज, खलीज टाइम्स, मतलब जो आप बोलें, इनने 24 मंथ्स में एक छोटा सा एक डेली मेल का आर्टिकल लेके 2 दिनों के लिए टीवी पे, हाइट ऑफ डेस्परेशन। ठीक है, तो इस डेस्परेशन के नतीजे में हमने एक प्रोटेस्ट भी देखा कोर्ट के बाहर, उस प्रोटेस्ट के नतीजे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स ने भी ऐलान किया कि वो 40 कैंपस के बाहर जाके प्रोटेस्ट करेंगे। ये प्रोटेस्ट जो इमरान खान साहब के खिलाफ हुआ है, ये दिल की आवाजें थी, मैनेज्ड आवाजें थी, जो कौन सी आवाजें थी, कहाँ से आई, किसने उठाई, क्या ये सियासी आवाजें थी या सियासी तौर पर सपोर्ट की गई? सिर्फ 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 सियासी आवाजें, इसमें कोई और चीज तो कुछ है नहीं, ये एक प्लांटेड प्रोटेस्ट, मुश्किल से लोगों को निकाल के यार खान साहब ये ना बाजी ले जाएं, इसमें भी पहले ना आ जाएं, इसमें भी एक एक ग्राउंड ब्रेकिंग कोई चीज ना कर दें, वर्ल्ड कप जीता, फिलैंथ्रोपी, प्राइम मिनिस्टर और अब चांसलर की इंशाल्लाह एक उम्मीद है। तो जाहिर बात है कि हर चीज, मैं आपको बता रहा हूँ कि इस वक्त पाकिस्तान में कुछ भी नहीं हो रहा सिवाय इस चीज को रोकने के लिए, हर रोज मीटिंग्स इसी चीज पे हो रही है कि खान साहब को ये ना हो जाए कि ये इनको इजाजत मिल जाए लड़ने की और फिर ये जीत जाएंगे, तो इसको कैसे रोकें, तो इसलिए इसके खिलाफ। लेकिन मैं बता रहा हूँ कि चाहे
ये छोटे अपने प्रोटेस्ट कर दें, ये प्रोटेस्ट कर दें, या मैं मतलब बड़े फेयर तरीके से अगर बात करूं, ये अपने प्रोटेस्ट करें या हम अपने प्रोटेस्ट करें, चलें इनका इतना होता है और हमारा बहुत बड़ा होता है, लेकिन उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, उल्टा मतलब कि आई थिंक हमारे फेवर में जाते हैं, बिकॉज इन चीजों से ऑक्सफर्ड यूनिवर्सिटी का जो बैठता है बोर्ड उसको डिसाइड करने के लिए, वो ये चीजें नहीं देखेगा कि हाँ हमारे खिलाफ वो उनके खिलाफ बाहर लोग निकले थे, इज अ पॉपुलर फिगर, बहुत से लोग उसके उस रेस के अंदर कॉन्ट्रोवर्सी से भरे हुए हैं, दैट हैपेंस जब आप पोजिशन ऑफ पावर में होते हैं, तो इससे कोई फायदा नहीं होता, बल्कि मुल्क की बेइज्जती होती है, मैं फिर से कह रहा हूँ, और अपनी बेइज्जती, ठीक है और इसमें इनने कोई फर्क नहीं छोड़ा कि मुल्क की बेइज्जती करने में, कि यहाँ एक चीज जिसमें पूरे मुल्क को उनको पीछे लगना था, अगेन मैं रिपीट करता हूँ कि पूरे मुल्क के लिए, खित्ते के लिए, दुनिया के लिए एक आजाज था ये, कि एक मौका मिला था, अगर बेनजीर भुट्टो साहिबा होती तो मैं समझता हूँ कि मतलब लानत तो उस बंदे पे जो उनको ना सपोर्ट करे, चाहे पीटीआई के हो, को सपोर्ट नहीं कर रहा, जी देखें इट मींस वो पाकिस्तान को सपोर्ट नहीं कर रहा, अगर वो किसी को एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली बिल्कुल इसमें एक पूरा सपोर्ट मिलना चाहिए, बिकॉज दिस इज नॉट अ पोलिटिकल इश्यू, खान साहब इज नॉट स्टैंडिंग अप फॉर पोलिटिकल पोजिशन, ही इज स्टैंडिंग अप एंड रिप्रेजेंटिंग फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट ऑक्सफर्ड यूनिवर्सिटी फ्रॉम वेयर, पाकिस्तान, ठीक है थिंक ठीक ऑफ पाकिस्तान, ठीक है। मुझे आखिर में बता दें सर, आप इंटरनेशनल मामलात जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो देखते हैं, बहुत सी चीज़ों को मैनेज करते हैं और बहुत सी चीज़ों को बहुत अच्छा मैनेज करते हैं, मगर किसी इंटरनेशनल कैपिटल से अभी तक उस तरह की आवाज़ नहीं आई इमरान खान साहब की रिहाई के लिए, जैसे शरीफ खानदान के लिए सऊदी अरब से और दीगर जगहों से आती रही है। क्या क्या वजह है कि अभी तक किसी इंटरनेशनल कैपिटल से आवाज़ क्यों नहीं आई? देखें शरीफ नवाज शरीफ साहब से कोई कैपिटल से आवाज नहीं आई, नवाज शरीफ साहब से बहुत बड़ा फर्क है कि हम निकलना चाहते हैं, हम एग्जाइल में एक फ्रेंडली मुल्क में बैठना चाहते हैं, तो उसमें एक सपोर्ट है, अगर अगर खान साहब मुझे इजाजत दें और मैं जाके फ्रेंडली मुल्कों में या यूके में या अमेरिका में जाके बोलूं कि खान साहब को जाने दें और वो एग्जाइल में रहेंगे, मैं आपको दर्जन मुल्क खड़े कर दूं जो इस चीज के लिए तैयार हो, उसके लिए आगे आने, लेकिन खान साहब करना नहीं चाहते, वो कहीं असाइलम या एग्जाइल में बैठना नहीं चाहते, वो कहते हैं मैं अडियाला में ठीक हूं, मैं बाहर नहीं जाऊंगा, अगर कल खान साहब फैसला कर लें कि मुझे छोड़ें पॉलिटिक्स, मुझे बाहर जाने दें, वो कल ही निकल जाएंगे, और अब मैं आपको दर्जन मुल्क दे दूंगा जो उनको लेने के लिए तैयार होंगे और इंटरवीन करके उनको निकाल के ले जाएंगे, मतलब जैसे कि नवाज शरीफ साहब के, लेकिन वो चीज हम मांग नहीं रहे, खान साहब नहीं मांग रहे कि वो जाके एक मुल्क में जाके स्टील प्लांट्स और फैक्ट्रीज बनाए और वहां 5-6 साल सेटल हो जाए, अगर वो मांग रहे होते और ना मिल रहा होता तो ये सवाल जायज होता, लेकिन वो मांग नहीं रहे, वो कह रहे हैं कि मैं यहीं ठीक हूँ, यहीं से लड़ूंगा, यहीं रहूंगा जब तक मुझे इंसाफ ना मिले, नून लीग के हलकों में सर ये कहा जाता है कि ये जो चांसलरी का इलेक्शन है ये बुनियादी तौर पर एनआरओ है, खान साहब पाकिस्तान से निकलना चाहते हैं, इंटरनेशनल कम्युनिटी की मदद लेना चाह रहे हैं और अटेंशन सीकिंग करके पाकिस्तान से किसी तरह विड्रॉ चाहते हैं। यार उनकी बेचारों की वो थिंकिंग नहीं है ना, वो एक लेवल पे फंस ही जाते हैं वो बेचारे, और क्या बात, उनसे बात करें कि जी बिरयानी का ढक्कन कहाँ से खुल रहा है, खुशबू बेहतर कौन सी है, निहारी कहाँ बेहतर है, उनसे ये चीजें पूछे, इन चीजों में इनको ना इन्वॉल्व करें बेहतर है, आपने बंदे की हालत देख ली थी जिसने जाके पिटिशन डाली थी, तो बस ये उनको उनके कहने से क्या फर्क है, सोचे ख्वाजा आसिफ एक डिफेंस मिनिस्टर बैठ के एक डेली मेल का आर्टिकल लेके दिखा रहे हैं, मतलब अगर अपनी नहीं कोई इज्जत नहीं है तो अपनी सीट की तो कोई इज्जत रखो, एक सेकंड कि कोई बुखार साहब मुझे ये बता दें, अगर आपको टारगेट दिया जाए इस तरह जिस तरह इमरान खान साहब के खिलाफ के आर्टिकल आया है, आप कहाँ कहाँ आर्टिकल पब्लिश करवा सकते हैं और ये कैसे हो सकते हैं इंटरनेशनल अखबारात में या इंटरनेशनल मीडिया में, या ये हो सकते हैं कि अगर आप पैसे दें या कोई और तरीका इस्तेमाल करें और इस तरह के आर्टिकल पब्लिश करवाएं इस तरह के अखबारात में? देखिए लॉबिंग प्लेसमेंट्स तो होती हैं, इसमें को तो कोई शक नहीं है, इट जस्ट डिपेंड्स के आपकी रीच कहाँ तक है, जैसे कि मैंने बोला कि खान साहब पे तो 200 आर्टिकल्स से ज्यादा लिखे गए हैं, उनकी हर एक एक जुल्म जो उनके ऊपर हुआ है, नाइंसाफी उनके ऊपर हुई है, और आने वाले हफ्ते में भी आपको और भी इंशाल्लाह बेहतरीन आर्टिकल्स लग रहेंगे, जहां तक प्लेसमेंट, आई मीन देखें टारगेट तो काम ही होता है ना पीआर का, इंटरनेशनल मीडिया का, लॉबिंग का, पीआर फर्म्स का, इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री का, व्हाटएवर नेम यू वांट टू गिव इट, उनका काम यही होता है कि
वो अपनी हुकूमत को अच्छी दिखाए और अपोजिशन को बुरी, वो ठीक है। लेकिन जो ये जैसे कि ये डेली मेल वाला था, ये तो एक जारी बात है, ऑब्वियस था, किसी का कोई ना कोई कांटेक्ट होगा, एम्बेसडर साहब ने किसी को कॉल की होगी, किसी और ने की होगी, लोकल मीडिया को इस्तेमाल करके। यार एक तो कोई बुरा लिख दो, एक डेली मेल ही है, एक ट्रैशी किस्म का पेपर, जो इस किस्म का आर्टिकल, ना उसका सर था ना उसका पाँव था, हाँ कि उसमें है क्या। बल्कि टेलीग्राफ की जो चीजें थी, जो एक सोफिस्टिकेटेड आर्टिकल था, उसकी चीजें कोट करके उनने आगे लेके गए हैं। तो इट्स लाइक आई सेड, इट्स इररिलेवेंट। वो बल्कि हमारे फेवर में गया है, क्योंकि डेली मेल इज एनी एजुकेटेड पर्सन हेट्स डेली मेल, तो वो तो हमारे फेवर में ही गया है। ये भी कॉपी पेस्टेड था, ये कहीं और से उठा के टुकड़े उठा के पेस्ट करके जोड़ के आर्टिकल बना दिया गया। जाहिर बात है जी, मतलब आधा तो उसका आर्टिकल बेन फार्मर का टेलीग्राफ का था, और फिर आधा उस पर खाली ऐड किया गया था कि जी वो औरतों से मिजोजिनिस्ट हैं, जी वो तालिबान को पसंद करते हैं। कितनी स्टूपिड बातें हैं, और ना उनकी कोई रेलेवेंस है इस चीज में। पाकिस्तान में इस वक्त सबसे बड़ा मसला बोलने का है। पाकिस्तान में बोलने नहीं दिया जाता, जुबानें खींच ली जाती हैं, डर है, खौफ है, टेरर है। पाकिस्तान का मीडिया मुकम्मल तौर पर कंट्रोल्ड है, वेल मैनेज्ड है, एक मैसिव सेंसरशिप है। इसी तरह का दबाव पाकिस्तान में सियासत डोर पीके भी फेस कर रहा है, जिसे पाकिस्तान भर में गुजश्ता कई महीनों से मावरा आइन, मावरा कानून मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है, मुकम्मल तौर पर बैन कर दिया गया है। सियासत डोर पीके की नशरियात को लिमिटेड करके पाकिस्तान में छोड़ दिया गया है। तमाम तर कानूनी मुआवजे के ऊपर आवाज उठाई गई, दस्तक दी गई, लेकिन हर तरफ से खामोशी है, सन्नाटा है, कहीं पर कोई सुनवाई नहीं है, कोई सुनने को तैयार नहीं है। लेकिन इसका हल क्या है? क्या खामोश हो जाए? क्या सवाल ना करें? क्या मालूमात आप तक ना पहुंचाएं? क्या इंफॉर्मेशन आप तक ना पहुंचाएं? मालूमात भी पहुंचेगी, इंफॉर्मेशन भी पहुंचेगी, सवालात भी उठेंगे, लेकिन अब आपने रोल प्ले करना है, आपने अपना किरदार अदा करना है, और छोटा सा एक प्रोसीजर है, प्रोसेस है, उसके बाद आप अपना किरदार अदा करें और हमारी मदद करें। पहले आपने यह करना है कि हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना है, उसके बाद ज्वाइन के बटन के ऊपर जाना है, क्लिक करके हमारा मेंबर बनना है, या फिर दूसरा ऑप्शन यह है कि आपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर पैट्रियन का लिंक मौजूद होगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करें और हमें सपोर्ट करें, हमारा हिस्सा बने, हमारी ताकत बने। ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।